ऑयल रेट मालूम होता है और हाँ हाँ। सबसे पहले गाड़ी चालू की जाती है। ओके, आफ्टर स्टार्टिंग द गाड़ी, ये क्लच हमारे, ये क्लच क्लच प्रेस करो और फर्स्ट गियर, ठीक है, फर्स्ट, और ये वाला गियर डाउन सो दैट द गाड़ी गोज फास्ट। और क्या क्या ये क्रूज कंट्रोल, मटे मटे मड़े, ये हमारा है क्रूज कंट्रोल। और ये हमारा है क्रूज कंट्रोल। और ये हमारा पैर का एक्सीलरेटर, और ये हमारा सिंगल लेग ब्रेक। अगर मैं इस ब्रेक को प्रेस करता हूँ तो सिर्फ हमारे ये वाला टायर जो है वो रुक जाएगी, और अगर मैं इस वाला ब्रेक को प्रेस करता हूँ तो ये वाली रुक जाएगी। द प्रॉब्लम इज, जब मैं राइट टर्न लेता हूँ तो मुझे राइट वाला ब्रेक स्टॉप करना पड़ता है, और जब मैं लेफ्ट टर्न लेता हूँ तो मुझे लेफ्ट ब्रेक स्टॉप करना है। सो लेट्स डू इट।